जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल शान के ज्ञान में। जैसा कि मैंने लास्ट टाइम आपको एक वीडियो बना के दिया था जिसमें मैंने ये बताया हुआ था कि किस तरह से हम अपने दरवाज़ों की जो गड़गड़ाहट की आवाज़ होती है, जो डोर नॉइज़ करता है, उसको हम लोग कैसे कम कर सकते हैं। तो उसी वीडियो में मेरे एक सब्सक्राइबर और एक व्यूअर हैं हमारे, उन्होंने क्वेश्चन किया कि टाटा सफारी डाइकोर में ही ऐसी क्या प्रॉब्लम है कि उसमें दरवाजे साउंड करते हैं। तो इसमें मैंने स्पेसिफिकली उनके लिए और आप सभी के लिए ये वीडियो बनाया है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि इसके पीछे क्या क्या मेन रीज़न हो सकता है कि हमारी गाड़ी में जो टेल गेट होता है, उनका क्वेश्चन टेल गेट से लेकर था कि टेल गेट आवाज़ करता है और ढीला हो जाता है। तो उसका सबसे पहला रीज़न मैं आपको बताऊँगा, होता है हमारी स्टेपनी। अगर आपकी टाटा सफारी डाइकोर है तो उसकी स्टेपनी की वजह से ये प्रॉब्लम ज़्यादा हमको फेस करनी पड़ती है, क्योंकि स्टेपनी जो होती है काफ़ी वेटेड होता है। आपका 8 किलो के आसपास का ये टायर होता है, प्लस हमारा जो ये अगर आपका एलॉय व्हील है चाहे स्टील रिम है, आपका वो दोनों का वेट बहुत ज़्यादा हो जाता है हमारे डोर के ऊपर। तो इसकी वजह से क्या होता है, हमारा डोर जो होता है धीरे धीरे लटकने लगता है। तो उसके लिए भी मैंने जो अपने लिए अपनी कार में स्पेसिफिकली अपने टाटा सफारी में जो मैंने सोल्यूशन किया है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो आप लोग भी करोगे तो आपकी अगर टाटा सफारी डाइकोर है तो वो आवाज़ नहीं आएगी। बाकी मेरी टाटा सफारी डाइकोर है, 2010 मॉडल है, और अभी तक मैंने इसको 1,60,000 चला दिया है गाड़ी को। अब 1,61,000 चला रहा हूँ इस समय प्रेजेंटली में। तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको बताऊँगा कि हम लोग टाटा सफारी डाइकोर में क्या कर सकते हैं कि हमारे टेल गेट में आवाज़ ना आए, और क्यों आता है वो भी मैं आपको बताऊँगा। जैसे कि मैंने अपने टेल गेट के साथ थोड़ा एडजस्टमेंट किया हुआ है, जिसकी वजह से ये आवाज़ एकदम नहीं आती मेरी गाड़ी में। मेरी गाड़ी में टेल गेट की एकदम आवाज़ नहीं आएगी। मैं चलाऊँगा भी तो लगेगा कि जैसे कोई सीडान चला रहा है, क्योंकि एकदम साउंड नहीं आती मेरी सफारी डाइकोर में। और सफारी डाइकोर की सबसे मेन रीज़न ये है साउंड का ही। तो आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने अपने सफारी डाइकोर की डिग्गी खोल दी है। सॉरी अबाउट द मेस, काफ़ी कचरा है गाड़ी में, पीछे कपड़े टूल्स रखे हुए हैं। सबसे पहला रीज़न तो ये होता है कि स्टेपनी होने की वजह से हमारी जो ये गाड़ी के हिंजेस होते हैं तो थोड़ा डाउन होने लगते हैं ये हिंजेस। तो इसकी वजह से क्या होता है कि गाड़ी का हमारा टोटल ये डोर का वेट हमारे इस सेक्शन पे आ जाता है, और जिसकी वजह से हमारा डबटेल जो है, ये डबटेल होता है हमारी गाड़ी का। टाटा सफारी डाइकोर में जो पीछे मेटालिक पार्ट आप देखोगे प्लास्टिक का होगा, ये डबटेल होता है, और इस पे छूने लगता है। प्लस हमारे जो साइड में ये एक सपोर्ट के लिए दिया गया रहता है, ये होता मेटालिक गुटका है, इसको मैं गुटका कहूँगा क्योंकि जो देसी लैंग्वेज है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इस गुटका की वजह से इस गुटके पे टिका होता है दरवाज़ा। अब चूँकि इधर से लटकने लगा तो ये हमारा ये इसमें प्ले बन जाएगा। ये जो दरवाजे में हमारी ये हिंज आ रहा है, इसमें प्ले बनेगा, और जैसे जैसे गाड़ी चलेगी और जहाँ कहीं हल्का सा रंबल रोड हुई, थोड़ा सा बम्पी राइड हुई, तो ये आवाज़ करने लगेगा। दूसरा रीज़न ये होता है कि हमारा ये लॉक कट जाता है। ये लॉक अंदर से एक तरफ से कट जाता है, तो इसको हम लोग इसलिए मैं आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि पकड़ के लगा दीजिए, तो वो दरवाज़ा कस के बंद होने लगेगा, आवाज़ नहीं करेगा। इसको ठोके नहीं, जो लोग बताते हैं हथौड़ी से ठोक दो, ये कर दो, ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पहली चीज़ तो स्टील का बना होता है, लोहे का तो होता नहीं है, और बहुत मजबूत स्टील होता है। इसको जितना भी ठोकोगे ये जाएगा नहीं, यहाँ से अपनी पोजीशन छोड़ देगा, इसके आप ये बोल्ट्स भी डैमेज कर सकते हो इस चक्कर में, ये चीज़ मत करिएगा। प्लस हमारी ये वेदर शील्ड भी एक रीज़न है। वेदर शील्ड होने की वजह से अगर ये वेदर शील्ड कटने लगती है, जैसे मेरी गाड़ी में कटने लगी थी, तो मैंने उस पर फिर वैसलीन लगा करके इसको वापस से मॉइस्चराइज़ कर दिया, तो अब इतना आवाज़ नहीं आता है। और ये ऊपर हमारा एक रबर का सपोर्ट होता है दरवाजे में, इस पर मैंने हल्का सा वैसलीन लगा के रखा हुआ है, जिससे एकदम आवाज़ नहीं आती मेरी गाड़ी में। तो होता ये है कि टाइम के साथ ना हमारा ये जो स्टेपनी है ये दरवाजे को हमारा नीचे कर देती है, और जितना दरवाज़ा नीचे जाएगा फिर उतनी ही इसमें प्ले बनेगी, और प्ले की वजह से आवाज़ आने लगती है। आप ये देखोगे, इधर देखो, ये हल्का सा ऐसे नीचे टिल्ट हो गया है। तो हमको क्या करना है, इसको हम लोग तो अभी एडजस्ट नहीं कर सकते, आप इसको घर पे नहीं कर सकते, क्योंकि डोर बहुत वेट का होता है। इसमें आपको कम से कम 3 आदमी की ज़रूरत पड़ेगी कि वो दो आदमी दरवाजे संभालेंगे, एक आदमी इसको खोल करके हल्का सा इसको ऊपर करके टाइट करेगा इस हिंज को, जो आपका ये होता है, ये दोनों हिंज टाइट होंगे। तो वो चीज़ तो अगर आप करना चाहो तो आप ये भी कर सकते हो कि इसको हल्का ऊपर करके टाइट कर लोगे। और ध्यान रहे कि आपका ये जो लॉक का स्लॉट है, जो जिसमें आपका क्या कहते हैं, ये जहाँ से गाड़ी आपकी लॉक होती है, ये चीज़ एग्जैक्टली आपके इस लॉक में आके बैठनी चाहिए जिसमें लॉक हो। तो पहला रीज़न ये है कि दरवाज़ा नीचे होने लगता है, और ये सिर्फ सफारी में नहीं, स्कॉर्पियो हो गया चाहे जो भी हो गई, सिर्फ स्टेपनी की वजह से भी नहीं, जितनी गाड़ियाँ हैं जिनका टेल गेट ऐसे बगल में खुलेगा, ऐसे साइड में खुलेगा, उन सब में ये दिक्कत आएगी। सफारी में ज़्यादा आती है क्योंकि स्टेपनी लगी होती है, बाकी सफारी स्टॉप में इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है। सफारी स्टॉप में क्योंकि पीछे स्टेपनी नहीं देते हैं, स्टेपनी दिए रहते हैं इधर नीचे को दिए रहते हैं, तो क्या गाड़ी में इतना उसमें साउंड नहीं आएगा टेल गेट की वजह से, बट इनमें आएगा क्योंकि इसमें टायर लगा हुआ है। और जितनी गाड़ियाँ साइड में खुलेंगी, जिनमें जो आपका ये टेल गेट है ऐसे बगल को खुलेगा, उनमें आवाज़ आएगी। या तो आपकी फॉर्च्यूनर जैसी जो गाड़ियाँ जो ऊपर को खुलती हैं उनमें इतनी साउंड नहीं आती। जिनमें आप डिग्गी देखोगे या पीछे का दरवाज़ा ऊपर को खुलेगा, चाहे इनोवा हो गई,
जिनमें साइड में खुलेगा उनमें आवाज़ आएगी। तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, इसको बहुत आसानी से आप खुद भी कर सकते हो। ये वाला चीज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसमें 3 आदमी की ज़रूरत पड़ेगी। कर सकते हो, खुद भी कर सकते हो, बट 3 आदमी की ज़रूरत पड़ेगी। बोल्ट खोल करके हल्का से इसको आपको ऊपर करना पड़ेगा, ये हिंज हल्का से इसको ऊपर कर लोगे आप दोनों तरफ से, और इस लॉक के साथ उसको अलाइन कर लोगे। तो पहली चीज़ तो आवाज़ कम हो जाएगी, और दूसरी चीज़ है ये, हम ये चीज़ मैच करके मैंने ये चीज़ किया हुआ है कि ये डबटेल, तो इस पर रबड़ मैंने लगा के रखा था। नीचे ये देखोगे आप, ये रबड़ की ट्यूब लगी हुई है, रबड़ की ट्यूब लगा के रखा हुआ है। टिश्यू ऊपर से लगा दिया था थोड़ा सा, जिससे वो जल्दी ना कटे और आवाज़ इससे नहीं आती है, ये कसा रहता है दरवाजे को। और इसमें मैंने हल्की सी ग्रीस लगा के रखी हुई है, आप भी ग्रीस लगा लोगे तो भी आवाज़ नहीं आएगी। और इसको हल्का सा कस के हल्का सा ऊपर करना है, बस हल्का सा ऊपर कर लीजिएगा, क्योंकि टाइम के साथ साथ ये भी नीचे चला जाता है। हल्का सा ऊपर कर लोगे तो दरवाज़ा आपका ऊपर रहेगा, ऐसे रगड़ नहीं आएगी। ये जो बम्पर गार्ड के ऊपर हमारी रगड़ आ जाती है, ये चीज़ नहीं आएगी, फिर उससे ये चीज़ चली जाती है। ये क्योंकि पहले मेरी गाड़ी लड़ गई थी, थोड़ा पीछे से ठोक दिया था, तो उसकी वजह से थोड़ा मेरा नीचे हो गया था। फिर भी मैंने इसको बहुत इंप्रूव किया, तो ये ऊपर है। प्लस मेरी गाड़ी में एकदम साउंड नहीं आती है। आप इसमें बैठोगे तो लगेगा कि कोई सीडानी चल रही है, क्योंकि सारे दरवाजे एकदम फुली कॉम्पैक्टली टाइट रहते हैं। और मैं भी आपको अपनी गाड़ी की इंटीरियर भी दिखाऊंगा क्या हालत रहती है। साउंड तो एकदम नहीं होता, दरवाज़ा भी एक बार में अच्छे से बंद जाता है, पूरा एकदम प्रॉपरली बंद रहता है। अब ये है मेरा सफारी का इंटीरियर। तो आप खुद ही महसूस कर सकते हो कि गाड़ी के अंदर साउंड एकदम कॉम्पैक्ट रहता है, बाहर से एकदम कोई आवाज़ नहीं आती है, क्योंकि सारे दरवाजे प्रॉपरली सील हैं। सब पे मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज करके वैसलीन से रखा हुआ है, और कोई ख़ास इसमें दिक्कत नहीं आती है। हालांकि मेरी गाड़ी काफ़ी पुरानी हो गई है, अब तो हो गया होगा इसको लगभग 13 साल तो हो ही गए हैं, बट मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम है। मेरी गाड़ी में बहुत अच्छी चलती सफारी, और इसको मैं खुद ही रिपेयर करता हूँ, खुद ही मेंटेन करता हूँ। और फ्यूचर में मैं अपना गाड़ी का काम करने जा रहा हूँ, तो और मैं अपकमिंग वीडियोस में जितने होगा गाड़ी से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको बताऊँगा। तो तब तक आप मेरा चैनल देखते रहिए, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, और कमेंट करके जो भी कोई डाउट होता है वीडियो से रिलेटेड, या आप जब कमेंट करना चाहते हैं आप बिल्कुल कर सकते हैं। टिल देन, जय हिंद, जय भारत।